बोलो। अब क्या बोलने में भी पूरा दिन लगाओगे? सौम्या, बात यह है कि मैं जिस भी लड़की से मिलता हूँ ना, मैं उसे इमेजिन करने लगता हूँ। वो मेरे सपनों में आने लगती है। और मैं तुम्हारे ख्यालों में आई तो हम क्या किए? मैं तुम्हें पहले अपने रूम में लेके जाता हूँ और फिर बेड पे लिटा देता हूँ और फिर हमारे बीच में किस हो जाती है और फिर हमारे बीच में सेक्स हो जाता है। रुको जरा, सब्र करो। विकी, वो जो उस दिन तुमने मुझे वो बोला था ना, वो सब सच में करना चाहती हूँ। हम सबको लड़ने। पेप्सी, तू यहाँ क्या कर रहा है? तू या मास्टर जी के लिए यहाँ क्या कर रही है? दूध का हिसाब लेने के लिए आई हूँ। पागल है हम तो? ना हम पागल है क्या? दूध का हिसाब तो यही होगा, घर ना हो सके। अरे रुको जरा। 1 hour later. बाय। मास्टर जी, तू मेरे बेडरूम में क्या कर रहा है? मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ? मैं क्या कर रहा हूँ? लेकिन बता ना, मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ? ओह माय डियर पेप्सी, तुमने तो कहा था ना दूध का हिसाब बाहर नहीं करना, तो घर में कर रही हूँ। कितनी औसम है। टपाटप। कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रख। Yeah, tell me. Please call 911. Please help. 911. Tell them that I need someone to open my bra. चुप! देखो चुप! मैं नहीं बताऊंगा। Music. कौन सा राग है? नाटकुरें जी गाते हुए आप हुसैनी में चले गए। सुनिए। इस जगह श्रुति हट गई थी। सर ओटीपी डालना है। अरे सर, ये क्या डाल रहे हो यार? ओटीपी डालना है। समझ रहे हो आप? क्या चल रहा है? सर आपने सर वैसे हमारा बोलना बनता तो नहीं है, तो मत बोल। गजब बेइज्जती है। लेकिन फिर भी बोल देते हैं। वो हमारे पापा कहा करते हैं कि अगर तुम अपने पूरे जीवन में किसी एक बंदे को अच्छे रास्ते पर ले आए ना, तो तुम पूरे 100 जन्म का पुण्य प्राप्त कर लेते हो। आज हम आपको अपने पापा का पहला वचन सुनाते हैं। वो कहते हैं कि इच्छाएं और वासना 2 पुराने वस्त्र हैं, इन्हें उतार के फेंक देना चाहिए। म्यूजिक। मजा आया। टपाटप। मालूम ना? अच्छा चल बोल, क्या बोलना है तेरे को? तू कार्तिक का चूतिया क्यों काट रही है? क्योंकि वो चूतिया है। क्या मतलब? मतलब ये कि मिस्टर इंडिया को शौक तो बहुत है, पर बड़ी लकड़ी उठा नहीं सकते। साला पर्दे ही नोचने पड़ते हैं मुझे हर बारी। तेरा मतलब मिस्टर काज़नोवा ठूस है? बड़े वाले ठूस हैं, चल हाथ लगाते ही गीले हो जाते हैं। हैप्पी बर्थडे लिपाक्षी जी। आपको कैसे पता हमारा बर्थडे? आपके आशिक हैं, एकदम पक्के वाले। हम आपके लिए गिफ्ट भी लाए हैं। क्या है इसमें? सेक्सी वाला नाइटी है, एक बार पहन के दिखाइए ना, मजा आ जाएगा अम्मा कसम। बबलू को पता चल गया। मजा की सजा तो आप जानते हैं। वो लखनऊ गए हैं मामा जी से मिलने के लिए। आज नो सजा, ओनली मजा। प्लीज लिपाक्षी जी। रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। A few moments later.
थैंक यू लिख पाक्षी जी। रुको जरा, सबर करो। मरने वाले की आखिरी इच्छा हमेशा पूरी करनी चाहिए। म्यूजिक। ओ भैया एक पार्ला जी दीजिए। पार्ला जी? पर भाभी जी को तो मारी पसंद है। ओ भैया एक हमाम साबुन दीजिए। हमाम? पर भाभी जी तो नीमा सेंड गर्ल है ना। ओ भैया एक चॉकलेट भी दीजिए। चॉकलेट? पर भाभी जी को तो स्ट्रॉबेरी। बहुत लोग प्रपोज करते होंगे ना तुम्हारे को। हाँ। अब तक कितने करे? 17 में भी। किसको भी एक्सेप्ट नहीं करे? नहीं। कई को? तुम्हारे जैसे मिला ही नहीं कोई। रुको जरा, सबर करो। I think so. I'm in love with you. I love you. Congratulations. क्या मतलब? You're the 18th one. हमरा के चुतिया बनावे गोरिया। एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। पल पल में ना खारा दिखावे गोरिया। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। नो, यू हैव टू कॉल योर पेरेंट्स। बहुत बदतमीजी हो गई तुम्हारी। क्यों मैडम? इस और परेशान कर रहा है आपको? हैं? अरे सर कितने बदतमीज हो गए स्टूडेंट्स। क्या हुआ? मैंने कहा एक्सप्लेन द शेक्सपियरियन मीनिंग ऑफ ब्यूटी। तो जनाब कहते हैं मखमल से फटके जो बने उसे कहते हैं धोती, और जो लड़की आधार कार्ड में भी ठां लगे उसे कहते हैं ब्यूटी। बुद्धि बहुत तेज है। भैया पहले ना मुझे ड्रॉप करना। वो क्या है ना, आज मेरे बीएफ के साथ मेरी डेट है एंड उसका गुड़गांव में ना खुद का पैंटी हाउस है। सारा शादर मुझे रख दिया इसने एक बार में। अब कोई इन खचरियों को बताया कि उनको पैंटी हाउस नहीं पेंट हाउस बोला जाता। सो फनी। भैया लगता है कहीं से जेलसी की हुआ है। हाँ मैं तो पूरा ही जल गया है। एंड भैया आपको पता है ही इज सो केयरिंग। जब भी मैं घर से बाहर निकलती हूँ ना तो अपनी पर्सनल गाड़ी या फिर कैब भेज देता है एंड ही इज सो स्मार्ट, हॉट एंड डैशिंग। भैया आपको उसकी पिक दिखाऊं? सी भैया सी। भैया आपकी लोकेशन आ गई। ये तो मैं हूँ। अरे मुन्नी म्यूजिक। सॉरी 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 डार्लिंग, सॉरी डार्लिंग, सामने नहीं गया। सॉरी डार्लिंग, सॉरी डार्लिंग, सॉरी डार्लिंग। रस्ती है मेरी तकदीर है, राह तेरी चाहिए बना।